वो तरावी की महफिले जरा जायज़ा लीजिए तरावी की महफिलों में क्या हो रहा है कि ना पढ़ने वाले को एक लफ समझ में आ रहा है जिसके पीछे पढ़ा जा रहा है जिसके आगे पढ़ा जा रहा है उसको कुछ समय में नहीं आ रहा वो भी बस इसी कोशिश के अंदर है किसी तरह ये बीस अकात या आठ अकात मुकम्मल करके सवाब हासिल कर लूँ समझ में आता है आए पल्ले पढ़ता है पढ़े ना पढ़ता ना पढ़े मेरे कौन से ज़िंदगी पे इसका असर पड़ रहा है मैंने कौन सी चीज़ को कुरान से सीखा है मैंने तो बस चंद रसूमा की अदाई करनी है अपने इस वक्त को पूरा करना है बाकी अपने काम धंधे से लगना है हमें कौन सा इसमें कुछ करना है दस रोजा तीन रोजा दस रोज़ा तीन रोजा तीस रोजा तीस रोजा तो खैर मुश्किलें कहीं भी होती है सत्ताईस रोजा तरावी का एहतमाम करते हैं आमतौर तो पर जो असल समझी जाती है मैं असल इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि कुरान के ख़त्म कर देना इस सत्ताईस को ये लाजमी शर्त समझी जाती है कि सत्ताईस को तो कुरान ख़त्म कर देंगे हम लोग बस जैसे कुरान ख़त्म होता है ना तो वो मोल्यूशन नजर आते कुरान ख़त्म करने वाले वो जो पैकेज पे आए हुए थे इतने पैकेज पे आऊँगा भाई ट्राई बढ़ाने के लिए उनका पैकेज पूरा हुआ उन्होंने ईद की तैयारी करनी है यहाँ पर आगे आपको दोबारा से अम्मा के सिपाही की सूर्तें सुनानी है अम्मा के सिपाह की सूर्ती होती है ना आखिर के तीन दिन में